मुझे छींक नहीं आती जल्दी। पता नहीं कैसे सब करते हैं। इसमें डाल रहे हैं, गुदगुदी लग रही है। एक बार फिर ट्राई करते हैं। नहीं होगा, नहीं होगा मुझसे। अभी आना नहीं। छींक नहीं आएगी, आंखों में आंसू आ गए। नाक और आंख दोनों से पानी गिर रहा है, फिर छींक नहीं आई। एक बार लास्ट बार हम नहीं आई तो नहीं करेंगे। इसीलिए मैं नहीं कर रही थी, कितनी बार ही रिक्वेस्ट आई थी पर मैं नहीं कर रही थी। मैंने कहा आप लोग को दिखा दें कि क्यों नहीं कर दी मैं। पानी आ रहा है, छींक नहीं आ रही है। मेरे बस का नहीं है, पता नहीं कैसे करते हैं ये। चलो ठीक है, मैं फालतू का वीडियो बना के टाइम वेस्ट नहीं करूँगी। ये नहीं होगा मुझसे, नहीं छींक नहीं आई। नाक में डंडी डाल। चलो ठीक है, मिलते हैं फिर आपको फिर किसी किसी दूसरे चैलेंजिंग ब्लॉग में।